मैडम नमस्कार। नमस्कार। आपका नाम क्या है मैडम? निर्मा। निर्मा जी। निर्मा जी कहाँ से हैं आप, बताएं थोड़ा। हारावास। हारावास, पाली जिला। पाली जिला, राजस्थान। मैडम आपको क्या समस्या थी? सांस की तकलीफ थी। सांस की तकलीफ थी, अस्थमा की। बहुत परेशान रहती होंगी आप। क्या क्या समस्या रहती थी आपको? हाथ में आग आती थी। छाती में सांस नहीं आता था। अच्छा, बहुत सारे इलाज भी करवाए होंगे आपने। कहाँ कहाँ करवाए मैडम, थोड़ा बताएं। जोधपुर, सालावास। जोधपुर, सालावास, और भी कहीं करवाया? लुणी। यानी इन्होंने बहुत सारा इलाज करवाया। जोधपुर, लुणी, सालावास, इन्होंने बहुत सारे डॉक्टरों को दिखाया, लेकिन आपको आराम नहीं आया। फिर आपने हमारे प्रोडक्ट्स किसके जरिए यूज किए? आपको किसने दिए थे ये हमारे प्रोडक्ट्स? आपके पिताजी रामाराम जी ने आपको ये प्रोडक्ट दिए। क्या क्या दिए? एक कफ डॉग और एक तुलसी, ये तीन ही चीज यूज की मैम। तीन चीजें यूज की। कितने टाइम आपने ये प्रोडक्ट यूज किया? 3 महीना। 3 महीना यूज किया। अब आपको कैसी है, आप कितने परसेंट रिजल्ट आपको? 90% फर्क पड़ गया। 3 महीने में 90% आराम आ गया आपको। अब आपको सांस नहीं उठती है। तो इन प्रोडक्ट्स के बारे में क्या बोलना चाहेंगी लोगों को आप, कि लेने चाहिए या नहीं लेने चाहिए? लेना चाहिए। आपने बहुत सारे इलाज कराए डॉक्टरों को, लेकिन आराम नहीं आया, और यहाँ पे मात्र 3 महीने के प्रोडक्ट से आपको रिजल्ट आया। तो आप लोगों को सजेस्ट करेंगे कि इन प्रोडक्ट्स को आपको यूज करना चाहिए। सही बात है? सही बात है। तो हम धन्यवाद देना चाहते हैं हमारे एमडी सर, जिन्होंने इतने अच्छे प्रोडक्ट्स बनाए। कि आज कितने साल से मैडम समस्या थी आपको? 3-4 साल। 3-4 साल से इनको ये समस्या थी श्वास की, जिसको मात्र 3 महीने में इनको रिजल्ट आया। तो हम धन्यवाद देना चाहते हैं हमारे कंपनी एमडी संजीव सर का, सभी अप्लायंस का, और धन्यवाद देते हैं हम रामाराम जी का, जिन्होंने इन तक ये प्रोडक्ट्स पहुंचाए, और ये आज बिल्कुल ठीक है। तो थैंक यू सो मच। आई डिग्री नहीं।